क्या आपने कभी इतना बड़ा जंबो गोला खाया है जिसका साइज देखकर यकीनन कोई भी इंसान हैरान हो सकता है, जो कि पूरे 2.5 फीट की है। इस पानी के अंदर देखिए कैसे लोग इतने सारे मछलियों को पकड़ लेते हैं, जो कि सच में बहुत ज्यादा होते हैं। जब ये बस इन पहाड़ों में फंस जाती है तब आप देख सकते हैं कि कैसे लोग इस ड्राइवर की मदद करके इसे यहाँ से ले जाने में कामयाब हो जाते हैं। इसके अलावा आप इस वीडियो को देखिए जिसमें आप देख सकते हैं कि कैसे इनका बस इस घुमावदार मोड़ में फंस जाता है, लेकिन खुशकिस्मती से ये ड्राइवर इसे सेफली यहाँ से निकालने में कामयाब हो जाता है। सबसे पहले ये लोग एक इंतहाई बड़ी मछली को पकड़ते हैं और उसके बाद इसे बिना कोई नुकसान पहुंचाए हुए वापस से उस पानी के अंदर छोड़ देते हैं। जब ये लोग यहाँ से जा रहे होते हैं तभी वहाँ से एक सी लाइन निकल कर आती है, उनके बोट के पास ही खड़ी हो जाती है। जिसके बाद ये लड़की इसे कई सारी मछलियाँ भी खिलाती है और उन मछलियों को खाकर ये फिर से उस पानी के अंदर चली जाती है। खाना तो हर कोई पका लेता है, लेकिन कजन बुराक जैसा खाना दुनिया में सिर्फ कुछ ही लोग पका पाते हैं, क्योंकि इनके खाने को पकाने का स्टाइल इतना ज्यादा मुख्तलिफ और अनोखा होता है कि जिसे देखकर कोई भी इंसान हैरान हो जाए, जो कि ज्यादातर बार स्माइल करते हुए हर चीज को पका लेते हैं। आपने भी कभी न कभी इंटरनेट पर इनकी वीडियोस तो देखी होंगी, जिन्हें कई सारे लोग देखना बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। ये इतना ज्यादा लजीज खाना बनाते हैं कि कई सारे सेलिब्रिटीज भी इनका खाना खाने के लिए तुर्की आते हैं। इतनी ज्यादा शानदार और अनोखी वीडियोस बनाने की वजह से कभी कभार इनकी ये वीडियोस YouTube पर बहुत ज्यादा वायरल हो जाती हैं, जिस वजह से कई सारे लोग इन्हें देख लेते हैं। जब ये डॉग काफी वक्त तक इस बेबी एलिफेंट को तंग करता है तब देखिए कैसे ये एलिफेंट इस डॉग से अपना बदला ले लेती है। जरा तस्वीर करें कि इतने सारे बंदरों को संभालना कितना ज्यादा मुश्किल होता होगा। जब भी लोग इस स्विमिंग पूल में तैर रहे होते हैं कि तभी यहाँ पर एक हाथी आ जाता है, लेकिन खुशकिस्मती से ये हाथी इन पर हमला करने के बजाय वापस से उस जंगल के अंदर चला जाता है। अगर आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए हुए लिंक पर क्लिक करके मेरा सेकंड चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।